हेलो दोस्तों, तो हम आ चुके हैं एक और न्यू व्लॉग के साथ। तो आप लोगों को इस चैनल पे व्लॉग देखने को मिलता रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और सपोर्ट करना है। तो मैं यहाँ पर आपको डेली से डेली एक नए व्लॉग या फिर मैं लाइव आता रहूँगा। तो आप लोगों को मेरे से इस चैनल पे जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों, मैं अपने यहाँ का मौसम आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, मौसम जो है काफ़ी अच्छा हो रहा है आपका। तो जहाँ पर मैं रहता हूँ यूपी मुरादाबाद में मैं रहता हूँ। जी हाँ दोस्तों, यूपी मुरादाबाद में मैं रहने वाला हूँ और मैं आपको यहाँ पर सबका सारा जो है अपनी लोकेशन दिखाता हूँ कि हमारे घर कैसा है। और मैं यहाँ पर आपको सारे व्लॉग में सब कुछ दिखाने वाला हूँ कि मौसम कैसा हो रहा है यहाँ का। इतनी गर्मी है यहाँ पर, तो फिर भी मैं आपको बता दूँ कि मानसून का महीना चालू हो चुका है। और मैं यहाँ पर आपको मौसम दिखा देता हूँ कि यहाँ पर कैसा मौसम हो चुका है। तो आप लोग अभी मेरा बैक कैमरे से वीडियो जो है वो मेरे फ़ोन से देखने वाले हो। और यहाँ पर मैं आपको मौसम दिखा देता हूँ, आप जो है मौसम देख लीजिए दोस्तों। अभी आपको यहाँ पर अपने घर का मौसम आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों। बादल यहाँ पर जो है लाल लाल हो रहा था अभी बहुत टाइम पहले, आप यहाँ पर देख सकते हो। मैं अभी आपको यहाँ पर मौसम दिखा देता हूँ कैसा हो रहा है यहाँ का मौसम। आप लोग देख लीजिए, ये मेरे बैक कैमरे से रिकॉर्ड हो रहा है। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर मैं व्लॉगिंग करता हूँ। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख लीजिए मौसम कितना ज़बरदस्त हो रहा है यहाँ पर। आप पूरा वीडियो देख लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको मौसम? और यहाँ पर पूरी देख लीजिए कितना अच्छा मौसम हो रहा है। तो अगर आपको दोस्तों ऐसी और भी व्लॉग देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको मैं ऐसी और व्लॉग दिखाते रहूँगा और मैं अपना घर भी आपको दिखाऊँगा किसी व्लॉग में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और किसी को भी लाइव में मुझसे बात करनी हो तो लाइव भी मैं करता रहता हूँ। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइव भी आता हूँ तो मैं जिस किसी को भी बात करनी हो मुझसे।